हाय फ्रेंड्स, आज मैं नहीं तो यहाँ पे बहुत ठंड हो रही है। मैंने रेनकोट पहन रखा है। बाहर बहुत बारिश हो रही थी ना। आप कहाँ हो प्यारा? यमुनोत्री धाम। यमुनोत्री धाम। तो मैं आपको एक मैम से मना देती हूँ। इन तीनों को तो बड़ी ठंड लग रही है।